तो ये व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू अनदर लोग। तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप क्या बढ़िया होगा। तो कैसे अभी है बारिश का मौसम, जैसे कि आप देख सकते हो, और कितना प्यारा मौसम हो रहा है। और यहाँ पे आरव भी आ चुका है। मैं तो अपने कुत्ते को लेके आया। और ये अपना इसका देखो पिटबुल कुत्ता है, एक नंबर का कुत्ता है। और ये हकला। तो गाइस अभी बहुत तेज हवा चल रही है और इतना अच्छा मौसम हो रहा है ना, क्या बताऊँ। बस ऐसे मौसम में पकौड़े और चाय मिल जाए। फिलहाल में वैसे तो मैं चाय पीता नहीं हूँ, बट आज तो चाय पीनी पड़ेगी। और हवा देखो गाइस कितनी चल रही है। ये देखो, आप देख सकते हो कैसे पंछी उड़ रहे हैं और एक नंबर का व्यू आ रहा है। देखो मेरा फोन भी हिल रहा है गाइस, आपको कैसे बता सकता हूँ, बहुत तेज हवा चल रही है। बाल खोल दूंगा ना, मैंने फिलहाल अभी रबड़ बांध रखी है। अगर मैं अपने बाल खोल दूंगा ना तो उड़ेंगे ही वर्किंग शुरू से। गाइस बहुत तेज आवाज चल रही है। चलो नीचे चलते हैं, कपड़े करते हैं। चल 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 भाई चल। क्या हो यार, हवा एक नंबर की चल रही है, बहुत मजा आ रहा है। फिलहाल अभी नीचे चलते हैं क्योंकि आंखों में हमारे पट्टी घुस रही है बहुत सारी। तो गाइस नीचे चलते हैं फटाफट। मम्मी भी बुला रही है हमको, चलो देखते क्या सीन है। तो गाइस अभी फाइनली बारिश हो रही है और मैंने मम्मी को बोल दिया पकौड़े के लिए। देखते क्या सीन होगा। ये हमारे भैया हमारी बिल्डिंग में रहते हैं। हेलो बोलो क्या ब्रो? और ये मम्मी पराठे खा रही है। तो गाइस फाइनली अभी देखो बारिश खत्म हो गई है और बहुत मजा आ रहा है। मैं चिंगम खा रहा हूँ। तो आपको मौसम दिखाता हूँ कैसा हो रहा है, ठीक है। देखा, एक नंबर का मौसम हो रहा है। लाइट आ रही है एकदम बढ़िया वाली, एक नंबर का। और मम्मी से फटाफट पकौड़े बनवाता हूँ और चाय, फिर मज़े ही अलग है यार बारिश के मौसम में चाय पकौड़े खाने का, ठीक है। मिलते हैं चाय पकौड़ों में, ठीक है। आई मीन मिलते हैं चाय पकौड़े बनने के बाद। तो फाइनली अभी मम्मी ने बनाना स्टार्ट कर दिया है और अभी देखो मौसम कैसा हो रहा है। मैं आपको बाहर का मौसम दिखा देता हूँ। और मम्मी तुम फटाफट बनाओ ना। मम्मी ने तेल रख दिया है गर्म होने और ये आलू मिक्स कर रही है मम्मी यहाँ पे। और यहाँ पे चाय बन रही है। मम्मी मजा आएगा ना, अच्छे बनाना का तुम बेकार बनाओ। और ये हमारा, ये देखो गांव गया पड़ा था ये मेरा बाबू। और ये इसका भाई, ये दोनों सगे भाई है। और ये मेरा भाई हकला। ये टीवी पे देखो क्या चल रहा है, मिस्टर बीन। मिस्टर तो आज फटाफट इसको बनने देते हैं, ठीक है। तो फाइनली मम्मी ने पकौड़ी डाल दी है इसके अंदर, आई मीन आलू डाल दिए हैं। ये देखो, हाथ तो धोए थे ना तुमने, हैं? मैं बिना हाथ धुले बना लूंगी, बताऊं तुझे? नहीं भाई, मेरी मम्मी एकदम सफाई से काम करती है। चाय पत्ती, चाय पत्ती तो चाय बना, क्या बना रहा है बेटे? गोरा आ रहा है। और ये देखो, ये तो और गोरा आ रहा है। ये देखो, आपको अपना स्टैंड दिखाऊं, माइक, ठीक है, जिसमें तुम हेलो बोल, हेलो बोल। हेलो। ये अपना माइक और ये अपनी एलईडी लाइट, ठीक है। और ये अपना स्टैंड। और ये कुछ इस तरीके से मैं ब्लॉग बनाता हूँ, देखो ऐसे ऐसे पकड़ के ब्लॉग बनाता हूँ। तो फाइनली चाय बन चुकी है और पकौड़ी बन चुकी है। अभी और आ रही है और मम्मी ने बनाई है। और देखो खाने में स्टार्ट हो गई मम्मी। ये नहीं कि पहले बच्चे को पूछ लूँ। वैसे मत बोलेगा यार, ऐसे मत बोलेगा। तो चलो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। जब तक मैं अपने पकौड़े और चाय का मज़ा ले लेता हूँ। यहाँ पे मम्मी भी आ चुकी है खाने के लिए साथ में। अच्छा बनाया मम्मी तुमने पकौड़े, थैंक यू। तो चलो इस व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।